आज मैं आपको बताऊंगा आप एमआई ट्रिमर में चार्जिंग केबल किस तरह लगा सकते हैं। तो अभी मैं आपको दिखाता हूं किस तरह चार्जिंग केबल लगाते हैं। तो ये रहा एमआई का ट्रिमर। आपको कुछ इस तरह से पकड़ना है ट्रिमर को। ये बटन ऊपर ही रहना चाहिए और फिर ये जो केबल है चार्जिंग का, इस केबल को आपको ध्यान से ट्रिमर में लगाना है। मैं जूम करता हूँ। आप देख पा रहे होंगे कि चार्जिंग केबल में जो है एक साइड दोनों के बीच में ज़्यादा गैप दिखता है ऊपर, और इसे मैं उल्टा करूँ तो कम गैप दिखता है। आपको यहाँ पर देखना है कि इस तरह लगना चाहिए बराबर, उल्टा नहीं लगाना है आपको, बराबर इस तरह यहाँ पर लगा देना है। तो आप देख सकते हैं चार्जिंग केबल लग गया। मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ कि किस तरह ट्रिमर में चार्जिंग केबल लगाना है। तो इस तरह ट्रिमर को पकड़ना है और यहाँ पर केबल को इस तरह पकड़ना है, दोनों सेम देखना है बराबर, और फिर लगा देना है इस तरह।